जय भीम साथियों, मैं डॉक्टर एल गौतम। आज का हमारा टॉपिक जो है वो खांसी आने पर कौन सी दवा खाना है। खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी, एक बलगम खांसी। हम आज का जो टॉपिक है वो हमारा सूखी खांसी पे बात होगा। सूखी खांसी पे दवा बनाएंगे। नेक्स्ट हमारा जो वीडियो रहेगा वो बलगम वाले पे रहेगा। पहला मेडिसिन जो है हमारा सूखी खांसी पे बात कर रहे हैं। मैकबेरी डीएक्स 10 ml सुबह शाम। इसके साथ में एक टैबलेट है AG 500 रात में। दूसरी मेडिसिन जो है एस्कोरिल डीएक्स 10 ml सुबह शाम। तीसरी जो दवा हमारी है अस्कफ TX 15 ml सुबह शाम। हमारे पास 3 दवा है, मैकबेरी डीएक्स, AG 500, एस्कोरिल डीएक्स, एस्को TX 15 ml। इसमें से हमारा एक दवा लेना है, चाहे मैकबेरी लीजिए, चाहे एस्कोरिल लीजिए, चाहे एस्कफ TX लीजिए। ये 3 दिन की थेरेपी है, 3 दिन की दवा है। 3 दिन में आपकी खांसी, सूखी खांसी बंद हो जाएगी।